पृथ्वी रे भूमिकंप हेबा आमे जानिछे किंतु पृथ्वी व्यतीत एकाधिक ग्रह रे होइथाय भूमिकंप। याकु वैज्ञानिक माने प्रमाणित करछथि। चंद्र रे मध्ये भूकंप होइतबार करा जायछि रेकर्ड। चंद्र रे हेउतबा भूमिकंप को चंद्र भूमिकंप कुहा जाय। केवल चंद्र रे नुहे मंगल ग्रह रे मध्ये भूमिकंप हेउतबा निश्चित करा जायछि। एही ग्रह रे हेउतबा भूमिकंप को मार्सकंप कुहा जाय। तेबे सबुठारु अधिक भूमिकंप हेउतबा ग्रहटी केउंटी? ग्रहटी हेउछि पृथ्वी। एबे प्रश्न उठुछि पृथ्वी रे काहेकि सर्वाधिक भूमिकंप होइथाय? सौर जगतर एकमात्र ग्रह हेउछि पृथ्वी जेउठारे सर्वाधिक भूमिकंप हुए। एठारे टेक्टोनिक प्लाटफर्म गुड़िक अधिक सक्रिय। पृथ्वी भितरे थिबा टेक्टोनिक प्लेट गुड़िकरे हेउतबा हलचल भूमिकंपर कारण होइथाय। जेतेबेले एही प्लेट परस्पर सहित धक्का हुअन्ते सेतेबेले भूमिकंप होइथाय। जेतेबेले टेक्टोनिक प्लेट धक्का हुए एवं गति करे सेतेबेले भूकंपीय तरंग आकार रे शक्ति बाहरिथाय। एहा ही भूमिकंपर कारण।